हेलो नमस्कार दोस्तों। फिर से हमारे यूट्यूब चैनल एम टेक टू विजन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज का मैं इंटरेस्टेड वीडियो का टॉपिक लेके आया हूँ, ईयरफोन कैसे रिपेयर करते हैं। तो आप घर पे भी ईयरफोन रिपेयर कर सकते हो, तो इस वीडियो देख के घर पे भी काम कर सकते हो ईयरफोन रिपेयरिंग का। तो दोस्तों हमारे चैनल पे आप नए हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, जैसे ही नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो पास वाले बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और बेल आइकन पर पास वाले में ऑल बटन पर प्रेस कीजिए।